अरे भाई सांप सांप सांप। अरे भाई क्या किया, सांप को मार दिया। अरे भाई जानबूझ के थोड़ी ना किया यार, छोड़ जाने दे। दीदी तुम्हें क्या हुआ? दीदी तुम्हें मौत का बदला दूंगी। ये तो वही दोनों है, इन दोनों को नहीं छोड़ूंगी। तुम दोनों मेरी बहन को मारा, तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगी। अरे तुम कौन हो और हमने तुम्हारी बहन को कब मारा है? जिसे तुम बाइक से मारे वो मेरी बहन थी। अगर ऐसी बात है तब तुम नहीं बचोगी। अब तुम दोनों नहीं बचोगे। चल भाग भाई। अरे नहीं नहीं, छोड़ दो, छोड़। अब तुम दोनों नहीं बचोगे। आ दीदी आपके मौत का बदला ले लिया। आपको वीडियो पसंद है तो सब्सक्राइब कीजिए।